हाय दोस्तों, हेल्दी रूट्स में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपने हमारे पुराने वीडियोस देखे हैं तो आपको पता ही होगा कि हनी हमारे सेहत के लिए कितना लाभदायक है। पर हम फिर से आपको ये बताना चाहते हैं कि ये सब लाभ का अनुभव करने के लिए शहद का शुद्ध होना बहुत जरूरी है। पुराने जमाने में शहद को स्किन डिजीजेस, थ्रोट इन्फेक्शन, अस्थमा, पाइल्स, शरीर में थकावट, कब्ज और खांसी को ठीक करने में किया जाता था। पर क्या मार्केट में बिकने वाला शहद प्योर है या फिर वो एडल्ट्रेटेड है? सबसे पहले जान लेते हैं एडल्ट्रेटेड हनी होता क्या है। जब हनी में सिंथेटिक कंपोनेंट्स जैसे कि शुगर सिरप या आर्टिफिशियल स्वीटनर मिलाकर उसे गर्म आंच पर पकाया जाता है तो वो एडल्ट्रेटेड हो जाता है। इसी मिलावट के कारण ही भारत के लोग शहद के फायदों का अनुभव नहीं कर पा रहे हैं। पुरुषों और महिलाओं में कब्ज की समस्या एक बहुत बड़ी समस्या है, जिसके लिए आम तौर पर लोग दवाइयों और चूरन का इस्तेमाल करते हैं। इन दवाइयों और चूरन का हमारे शरीर पर बुरा असर पड़ता है। क्या आप जानते हैं कि इस गंभीर बीमारी को भी सिर्फ शहद के सेवन से ठीक किया जा सकता है? कब्ज ही नहीं, बाकी बहुत सारी बीमारियों में भी शहद का सेवन लाभदायक होता है। अगर आपने हमारे इस टॉपिक पे बनाई हुई वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो को देखने से पहले वो वीडियो जरूर देखें। उसका वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब आज हम बात करेंगे कि हेल्दी रूट्स हनी कब्ज, पुरानी नज़लें और खांसी की समस्या के लिए कितना लाभदायक है। नंबर 1, कॉन्स्टिपेशन या कब्ज की समस्या। सबसे पहले तो अगर कब्ज की समस्या है तो जितना हो सके अपना खाना सिंपल सा रखें। जितनी भूख है उससे थोड़ा कम खाएं। अगर आपको 3 रोटी की भूख है तो आप 2 रोटी ही खाएं। सुबह में जब आप उठते हो तो खाली पेट 1 गिलास गुनगुना पानी ले, इसमें 1 चम्मच हेल्दी रूट्स हनी मिलाएं। ध्यान रखिएगा कि पानी ज्यादा गर्म ना हो। इस मिक्सचर को कभी भी एक साथ पूरा न पिए, बल्कि इसे आराम से धीरे धीरे घूट घूट करके पिए। एक बार सुबह पानी पीने के बाद आप दिन में 3 से 4 बार इसे जरूर पिए, पर कभी भी खाना खाने के तुरंत बाद और तुरंत पहले पानी न पिए। इसमें कम से कम 1 घंटे का गैप जरूर रखें। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में आपको फर्क समझ आएगा। नंबर 2, पुरानी नज़लें और खांसी की समस्या। अगर आप पुराने नज़ले या खांसी की समस्या से परेशान हैं, तो एक मीडियम साइज का लहसुन का गट्टा लें। इसकी कलियां छीलकर धीमी आंच पर अच्छे से भून लें। जब ये भून जाए और काला हो जाए तो इसे आंच से उतार ले और ठंडा होने दें। फिर इसे कूट ले और लहसुन का पाउडर बनाएं। अब तकरीबन 100 ग्राम हेल्दी रूट्स हनी ले और इसमें लहसुन का बना पाउडर मिलाकर पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को कांच की बोतल में भर लें। अगर आप खांसी और जुकाम से ज्यादा ही परेशान हैं तो 1 टीस्पून सुबह ले, 1 टीस्पून शाम को ले और ऊपर से गुनगुना पानी पिए। ये समस्या कुछ ही दिनों में कम हो जाएगी और आपको लाभ दिखने लगेगा। हम आपको हमेशा यही कहते हैं कि शहद हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है, पर उसका शुद्ध होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आपको बाजार में भी ऐसे बहुत सारे हनी के ब्रांड्स मिल जाएंगे जो आपसे ये कहेंगे कि उनका हनी प्योर है, पर प्योर हनी कभी भी एक ही कलर या टेस्ट में अवेलेबल नहीं होता और बड़ी बड़ी कंपनीज की हनी आपको सेम ही टेस्ट और कलर में नजर आएंगी। इसलिए अपने सेहत को स्वस्थ रखने के लिए आप जो हनी कंज्यूम कर रहे हैं वो प्योर है या नहीं, इस पर जरूर ध्यान दें। हेल्दी रूट्स एक ऐसा ब्रांड है जो रॉ एंड अनएडल्ट्रेटेड हनी सीधे मधुकोश से आपके घर तक पहुंचाता है। हेल्दी रूट्स हनी अमेज़न पर भी अवेलेबल है। अगर आप हेल्दी रूट्स का हनी कंज्यूम करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप अपने लिए अपने पसंदीदा टाइप की हनी खरीद सकते हैं। अगर आपको हमारे हनी के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन लेनी हो तो हमारे ईमेल customercare@healthyroots.com या इस दिए गए नंबर पर जरूर संपर्क करें। तो दोस्तों, आप सब हेल्दी रूट्स हनी का खुद भी इस्तेमाल करें और अपने करीबियों को भी इसकी सलाह दें। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और ऐसे ही हेल्थ टिप्स और फैक्ट्स के लिए हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करना ना भूलें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।